तो यहाँ है गोटे विराट बड़ वाटरफॉल। हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो आज मुझे जाऊँगी देवझर वाटरफॉल। ये जगह कटक अवस्थित। मुझे बर्तमान अच्छी नरसिंहपुर छकटार आमको लेफ्ट जाऊँ पड़ो। देन एठू जदि आम आगू जावा हम प्राय 20 किलोमीटर। तो भुवनेश्वर ये जगह 114 किलोमीटर। आउ जदि आपण अनुगुल बाट दे आसुसंती देन आपन पड़ जीवो 75 किलोमीटर। आपण हिंदल नरसिंहपुर रोड देखी एठी पहुंचा पड़ो। तो बर्तमान मुझे पहुंच सारी से वाटरफॉल पाखक। यहाँ हूँ से पार्किंग प्लेस। ये निजर गाड़ी पार्किंग करना गोटे रिसीप्ट काटे। जदि आप बाइक रे आसुंट देन आपन को 10 टंका पे करा पड़ो। जंगल मझीरे अच्छी एक नलकूप। तो जीवा एठू आग को। ये जो बाट देखुंती मुझे बाट दे आसली। तो सीटी गोटे बड़ पत्थर को डेंगी आसा पड़ो। तापर जीवा उपर को। फास्ट टाइम ये जगह को आसी। तो आगुरी के जगह को आसीनी। तो मत बाट जना ना। यही बाट दे माड़ी चलची। अधिकांश टाइम रे एठी बहुत लोग थांती। एबे तो लॉकडाउन चलची से आसी पारना। एठी विराट काय पत्थर गुड़िक अच्छी। तो आगुरी एपटे पिकनिक अलाउ थिला। तो एबे अलाउ नहीं कहीं लोक मैंने खाई सारी अपरिष्कार फेंकी दियंती। आपण से पार्किंग प्लेस पटे पिकनिक करि परिबे। तो ध्यान दियंतु आपण ए जगह को एबे जेमिन देखुसंती आगामी समय रे लोक माने सेमिति देखंतु। आगामी 10 वर्ष 50 वर्ष कि 100 वर्ष हो किंतु लोक माने ये जगह को सेम देखंतु। सत कहबी एठू मत कि देखा गलानी। आपण मानू देखेबी देखा जाउची। जति देखा जाउनी ऑडियो पाखु चल जाउची। मु एबे देखा जाउची। एबे पूरा क्लियर देखा जाउथिबो। आउडे देखंतु जूम जूम जूम। वाओ एठी पहुंचवा हेले विराट बड़ बड़ पत्थर डेंगी जाऊ पड़ो। तो आपण सामने देखते विराट बड़ बड़ पत्थर। टिके ध्यान सहित जीवे। आपण देखते ये जलटी को। ये जलटी बहुत परिष्कार अच्छी आउ सेते गभीर मध्य नहीं।
एंट्री कली एठिकार परिवेश गोटे अलग प्रकार बास्ना आसे एठिकार झरणार स्मेल सतरे बहुत इंटरेस्टिंग। तो ये देखु माँ वन दुर्गा पीठ बोली लिखा जाइए। तो यहाँ केवल गोटे झरना नुहे माँ वन दुर्गा पीठ मत। तो एठी कहीं अपरिष्कार करना पूर्वर कही जे आगामी 100 वर्ष हो किंतु लोक मैंने जगह को एमती देखते। टाइम 12टा है तो एबे जिबार टाइम हो गलानी। तो वीडियोटी केमी लगे कमेंट बॉक्स रे निश्चय कमेंट करेंगे, लाइक करेंगे आउ सांगसाथी मान सहित शेयर करेंगे। तो एम जदि आपको वीडियो देखा चाहते तो विनोद साहू एंटरटेनमेंट चैनल को सब्सक्राइब करूँ। रोची नमस्कार।